हेलो दोस्तों, टेक चैनल में आपका स्वागत है। जिन भाइयों के पास Xiaomi या MI का फ़ोन है, अपडेट के बाद उनको ये इशू आ रहा होगा कि सिस्टम वॉल्यूम यानी फ़ोन का जो एक्सटर्नल स्पीकर होता है उसका वॉल्यूम काफ़ी कम हो गया है, जिस वजह से कभी कभी साउंड में प्रॉब्लम होती है। तो इसका मैं सलूशन बताने वाला हूँ आपको। सिंपली आप प्ले स्टोर खोलिए और यहाँ पर सर्च बार में टाइप कीजिए वॉल्यूम बूस्टर। वॉल्यूम बूस्टर टाइप कीजिए, सर्च कीजिए। जो आपको पहला एप्लीकेशन मिलेगा वॉल्यूम बूस्टर गूदेव, ये वाला आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करेंगे, इसके बाद इसको आप ओपन करिए। आपको रूट की आवश्यकता नहीं है, डिवाइस को रूट करने की आवश्यकता नहीं है। सीधा आप यहाँ पे बूस्ट वॉल्यूम जितना आपको करना हो आप कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा 10 या 12% से ज़्यादा अगर आप वॉल्यूम बूस्ट करेंगे तो चांसेस हैं कि आप में स्पीकर की आवाज़ फटने लगे। तो इसलिए मैक्सिमम आप 10% तक ही वॉल्यूम इसका बूस्ट करिएगा। उतने में ही आपके स्पीकर का साउंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये ट्रिक आप ट्राई कीजिए। अगर अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। थैंक यू।